Ôi, पापा पापा, पापा phải gì gọi với माता chứ sao với मम्मी पापा कहाँ पापा कहाँ भैया? पापा कहाँ है पापा कहाँ है? पापा इसी के पापा पापा भैया भैया कहाँ है भैया भैया पापा भैया का trời माता की माता बचपन से नहीं बोलो वो बिल्कुल ऐसा उनकी बात का फट गई। पेट ऐसे बहुत हो सीता से बात तो हम हर जगह जाते हैं। हम साल भर बागी से महादेव जाते हैं मंगलवार तो सब जगह खुदा कितने कितने थे यार फिर ऐसी सुनी हमने हमारे रिश्तेदार ने बताई तो फिर हम इधर आए तो दिन भर तो जो ऐसे बोलो नहीं संजा की भी हम बोलने लगे अब तो बोलने लगे याद हो तीन ना बने रही चलो सब उन्हें की कृपा सब सही हो जाए सब उन्हें की कृपा सब सही है कौन देवता है। इधर जाग वहाँ की आम एक दिन है तो राज्य सुभाष बोले पेट ऐसे बहुत फुल बोलने लगे अकेले यहाँ पे उन्हें माता की नहीं चाहिए जय की बुआ भैया माता की नहीं माता की नहीं बोली मम्मी पापा सब मम्मी पापा बोली उन्हें वो जय बोली आप जो सोचे सबसे और हम अपनी मताई से वो चलो इतने मम्मी पापा जो तो है इतने बचपन से नहीं बोला था इतने टाइम बाद जब बोलो तो है की बात नहीं कर पापा भाई कौन है मम्मी दीदी दीदी ओई की बुआ थी की बुआ माता बोला जय माता की जैसा कि आपने अभी इन लोगों को सुना है, यही वो रहस्यमय कुआं है जो रातों रात उत्पन्न हुआ था। इसी का जल पीने के लिए लोग दूर दूर से यहाँ पर आ रहे हैं और बता रहे हैं कि वाकई में ही पानी में कुछ ऐसा चमत्कार है, मगर हम इसकी पुष्टि नहीं करते। मगर आपको एक चीज़ देख के बड़ी ही हैरानी हो गई कि इस कुएं में ऐसा क्या है जो इतनी भयानक भीड़ यहाँ पर लग रही है, जैसे देखने के लिए लाखों की तादाद में देखे किस तरह से लोग यहाँ पर आ रहे हैं। सबसे बड़ी हैरानी की बात जो है मैं बताता हूँ कि इसकी शुरुआत कहाँ से होती है। इसकी शुरुआत आज से 10 दिन पहले होती है, जब अचानक से किसान के खेत पर एक रहस्यमय तरीके से एक कुआं उत्पन्न हो जाता है। अब कई लोगों का मानना है, जो लोग बता रहे हैं कि ये चमत्कार है, और कई लोग बता रहे हैं कि पानी इतना ज़्यादा बरस गया है कि उसके दबाव के कारण मिट्टी अंदर की तरफ धंस गई, जिससे एक गड्ढा नुमा कुआं का बन चुका है। और इसमें सबसे रहस्यमय जो चीज़ है, ये कुआं बंधा हुआ है जिसमें चंदेल कालीन कम से कम 200-300 वर्ष पुरानी ईंटों से बंधा हुआ है। हो सकता है कि ये कुआं बहुत साल पुराना हो और मिट्टी के कारण दबा हुआ हो, और इतनी अधिक बारिश होने के कारण कुआं अपने आप निकल आया हो, या और भी कुछ हो सकता है। इसके पीछे की कहानी जानने के लिए पुरातत्व विभाग वगैरह को उस पर अमल करना चाहिए और जाकर देखना चाहिए कि वाकई में एक चमत्कार है, या कुआं पहले ही था, या मिट्टी के रिसाव के कारण कुआं उत्पन्न हुआ है। क्योंकि जिस तरह से ये लाखों की तादाद में यहाँ पर एकाएक भीड़ इकट्ठी हो रही है, तो कहीं ना कहीं ये प्रशासन के लिए भी चुनौती का विषय है, क्योंकि इतने लोगों की व्यवस्था और सुरक्षा के लिए उन्हें भी कोई ना कोई कदम ज़रूर उठाना चाहिए, जिससे लोग सुरक्षित रहें। और यदि चमत्कार है तो उसकी भी व्यवस्था बनानी चाहिए सुरक्षित होने की, क्योंकि इतनी भीड़ को कंट्रोल करना आसान नहीं है। देखिए अब किस तरह से लोग इधर उधर लड़ रहे हैं, बगड़ रहे हैं। अगर ऐसी स्थिति में कोई दुर्घटना हो जाती है, या कोई भीड़ भड़क्का में अगर कोई देखिए किस तरह से अब गौर से देखिए पहले आप किस तरह से लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़ रहे हैं पानी की झटपटाहट में, तो इसमें कुछ हादसे होने के भी खतरे रहते हैं। तो इस पर प्रशासन को ज़रूर अमल करना चाहिए, और मेरा ये मानना है कि जल्द ही पुरातत्व विभाग की कोई ना कोई टीम यहाँ पर जाना चाहिए और कुएं की बारीकी से जांच करना चाहिए, क्योंकि ये किसी की आस्था का विषय है, अंधविश्वास का विषय है।